गाइस द क्रेजी वेबसाइट मिली है। अगर आप मीमर हो, कंटेंट क्रिएटर हो, तो ये वेबसाइट आपके बहुत काम आने वाली है। वेबसाइट का नाम है माई इंस्टेंट। गाइस इस वेबसाइट पे आपको फ्री में साउंड इफेक्ट मिलेंगे। अगर आप मीमर हो, वीडियो एडिटर हो, तो ये वेबसाइट आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाली है। इसके आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिलेंगे। अगर आपको कोई भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है तो सिंपली आपको क्लिक करेंगे एंड क्लिक करते ही आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो। एंड गाइस अगर आपको भी ऐसे ही और वेबसाइट चाहिए तो मुझे फॉलो कर लेंगे।